नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अमित आर्य और स्वागत है आपका अपने इस YouTube चैनल भारत योगी पर। नमस्ते दोस्तों, जय श्री राम, जय आर्यवर्त। ये दोस्तों वीडियो जो है ना काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि सर्दी का मौसम चल रहा है और आप सभी अदरक का सेवन तो करते ही हैं। ये अदरक आपके लिए जानलेवा सिद्ध हो सकती है। वैसे दोस्तों एक बात सोचने की बात है कि हमारे देश के अंदर जो हमारा दंड विधान है, जो हमारा संविधान है जिसके अनुसार दंड दिया जाता है, इस दंड के अनुसार किसी को सज़ा पूरी नहीं मिल पाती। और वो सज़ा का भी क्या फ़ायदा कि सज़ा भी मिल जाए फिर भी दूसरे आदमी उसी गुनाह को बार बार करते रहें। इस देश के अंदर मिलावटखोर उतनी ही मिलावट करते हैं, बल्कि सरकार खुद उसको एक परमिट देती है कि तुम मिलावट कर। अनेकों बातों के प्रमाण दिए जा सकते हैं इस चीज़ के लिए। आप दोस्तों एक चीज़ देखिए, हम मनुष्य, ठीक है, अब खासतौर से भारतवर्ष, क्योंकि यहीं पर ज़्यादा ही इस तरीके का धंधा चल रहा है, यहीं पर ही ज़्यादातर इस तरीके की मिलावटखोरी चल रही है। बाहर के लोग फिर भी जागरूक हो जाते हैं, लेकिन यहाँ के राजनेता, यहाँ के लोग कभी जागरूक नहीं होते, बल्कि विदेशी कंपनियों खुद बुला बुला के हमें मिलावटखोरी करवाते हैं और यहाँ पर वो सारे कार्य करवाते हैं जो कि यहाँ की जनता को अदमोत मारने पर मजबूर कर देती है। पिछले साल मैंने एक खबर पढ़ी थी जिसमें कि हमारे यहाँ के क्षेत्र की मंडी का दिया हुआ था कि कुछ सब्जी बेचने वालों को पकड़ा गया अदरक को तेजाब से धोते हुए। तो अब की बार भी मैं पूरी मंडी में घूमा, लगभग 50-60 दुकान होंगी, लेकिन उनमें से मुश्किल से 2 या 3 दुकानदार ऐसे होंगे जिन्होंने सही और असली अदरक को रखा हुआ था। असली और नकली की मैं आपको वीडियो आगे दिखा दूंगा। तो बहुत ही कम दुकानदार ऐसे थे जिन्होंने उस चीज़ को रखा हुआ था। अधिकतर सब्जी बेचने वाले खुद मिलावटखोर थे और उन चीज़ों की बिक्री कर रहे थे। उस अदरक की बिक्री, खाली मैं अदरक की बात कर रहा हूँ, दूसरी सब्जी तो छोड़ दीजिए, उस अदरक की बिक्री कर रहे थे जो अदरक जानलेवा है। और अभी भी खूब धड़ल्ले से ये चीज़ें बिक रही हैं। किसी को कोई कानून का डर नहीं है, किसी को कोई सज़ा का डर नहीं, किसी को कुछ नहीं। लोग बाग अदरक लेके जाते हैं, खुद पीते हैं, उन्हें बच्चों को पिलाते हैं दूध में, चाय आदि में डालकर, और उनके लिए, उनके शरीर के लिए नुकसानदायक ये चीज़ें सिद्ध हो रही हैं। दोस्तों कोई भी राजनेता आपसे वोट मांगने आता है तो उसे स्पष्ट एक बात उत्तर लिया कीजिए, लिखित में लेना शुरू कीजिए। अब लिखित में लेना शुरू करना पड़ेगा। उसको कहिए भाई कोर्ट के पेपरों में साइन करके दे, लिख के दे। अगर तूने हमारी बातें पूरी नहीं की तो इस्तीफा देगा, देने का हकदार होगा। अब देखिए दोस्तों, जो मिलावट हो रही है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। अब मैं आपको वीडियो दिखाता हूं कि असली और नकली अदरक की पहचान क्या है और कैसे आप इसकी पहचान करके अपना और अपने परिचितों का जीवन बचा सकते हैं। मात्र अदरक है और अन्य को सब्जियां तो है ही गई जहां पे मिलावट और दुनिया भर का केमिकल छिड़का जाता है, आपको मालूम ही है। चलिए दिखाता हूं मैं आपको वीडियो। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने ये दोनों अदरक है ना, अब इन्हें ध्यान से देखिए, असली नकली का बड़ी आसानी से आपको फ़र्क पता चल जाएगा। ये वाली जो अदरक है, ये अदरक, इस पे केमिकल और तेजाब आदि का प्रयोग किया गया। देख रहे हैं ना, बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद हो गई है अदरक। ये इसीलिए गई हो गई है क्योंकि इसका सब कुछ उतर चुका है। और किसके इस्तेमाल से? तेजाब और केमिकल के इस्तेमाल से। तेजाब होता है ना जो लाइटिंग वाइटिंग साफ़ करते हैं, फिर और दूसरी चीज़ें साफ़ करते हैं, तो उसका इस्तेमाल वगैरह करते हैं। और ये देखिए इसे तेजाब और केमिकल आदि से धोई गई है, तो ऐसी हो गई है। और ये है, ये पानी से धोई हुई है, सिर्फ पानी से, और ये ऐसी है। तो काफ़ी अंतर आपको पता चल जाएगा। बाज़ार में जाएं तो अपना देख कर ही खरीदें, क्योंकि मतलब कि कोई गारंटी नहीं है भाई, इस देश में कोई गारंटी नहीं है किसी की ज़िंदगी की, ठीक है ना। तो अदमौत तो मरना ही, और कहाँ कहाँ से क्या क्या बचेगा कुछ समझ में नहीं आता, क्या क्या किस किस चीज़ से बचाएं। अब मैं आपको एक एक चीज़ के बारे में बताएं लोगों ना, मन करेगा कुछ मत खाओ। अब बिना खाए आदमी रह नहीं सकता, लेकिन ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते तो कुछ तो हम कर ही सकते हैं ना, कुछ तो हम कर ही सकते हैं बचने के लिए। तो अब मैंने आपको दिखा दिए दोनों में कितना अंतर है, दोनों अदरक में काफ़ी अंतर है। तो उम्मीद है कि आप सावधान रहेंगे और भविष्य में इन चीज़ों से बचेंगे। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि अधिक से अधिक व्यक्ति सतर्क और सावधान हो सकें इस तरीके की चीज़ों से। आप सभी को नमस्ते, जय श्री राम, जय आर्यवर्त। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ में।